बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल हिकमती राज। और उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सब खैर वफ़ियत से होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में आपको एक ज़बरदस्त असाबी कहवा तैयार करने का तरीका बताऊंगा, जो कि मुख्तलिफ़ अमराज़ के लिए इंतहाई मुजरब और आज़मूदा कहवा है। इंतहाई सस्ता और घरेलू इस्तेमाल की चीज़ें हैं, ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत फ़ायदा होगा। तो दोस्तों चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले गुजारिश करना चाहूँगा उन दोस्तों से जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो दोस्त जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर प्रेस करें, ताकि हमारी आइंदा आने वाली अच्छी और म्यारी वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। और जो दोस्त हमारे पहले से ही सब्सक्राइबर हैं, तहे दिल से मशकूर हूँ उनका। तो दोस्तों अब चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो में जो कहवा मैं आपको तैयार करके दिखाने जा रहा हूँ, ये कहवा असाबी कहवा है और इसमें 3 अज्जा शामिल हैं। नंबर 1, सौंफ। सौंफ आपने अच्छी किस्म की लेनी है, साफ़ हो। नंबर 2, छोटी इलायची, सब्ज़ इलायची लेनी है आपने। नंबर 3, ताज़ा पुदीना। ये देखिए आपके सामने, ये देसी पुदीना है, छोटा छोटा होता है, ये ताज़ा पुदीना लेना है। इन तीनों अज्जा को एक पैन में डालकर आधा लीटर पानी डाल दें और अच्छी तरह पकाएं हल्की आंच पर। जब ये 1 कप रह जाए तो उतार लें और छान लें। तो दोस्तों ये कहवा तैयार करने का आपको तरीका बताता चलूँ। ये हमने एक पैन ले लिया है, इसमें ये पानी, साफ़ पानी, 1 गिलास पानी डाल दिया है हमने। और इसके बाद आपने थोड़ा सा पुदीना डाल देना है हस्बे ज़रूरत, ताकि आपका 1 कप आसानी से तैयार हो जाए और अच्छी तरह तैयार हो जाए। बहुत ही मज़ेदार कहवा है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। और इसमें 1 अदद सब्ज़ इलायची डाल देनी है आपने। और इस तरह से आपने थोड़े से सौंफ डाल देने हैं, चुटकी भर सौंफ डाल देने हैं। अब इसको हल्की आंच पे पकाएंगे ताकि ये अच्छी तरह तैयार हो जाए और आपका बेहतरीन कहवा आपके लिए रेडी हो जाए। तो दोस्तों हमने इसको अब चूल्हे पे रख दिया है। आपका कहवा आहिस्ता आहिस्ता तैयार होना शुरू हो गया है। जैसे ही ये तैयार होगा तो आपको कप में डालकर छान कर दिखाएंगे कि ये कितना ही ज़बरदस्त और मज़े का कहवा तैयार हुआ है। तो दोस्तों आपका ज़बरदस्त असाबी कहवा गरम गरम तैयार हो गया है। जिन दोस्तों को गर्मी का मसला है, जो गर्मी के मरीज़ हैं, हस्बे ज़रूरत इसमें चीनी डाल सकते हैं। मैंने इसमें चीनी नहीं डाली। और शुगर के मरीज़ हरगिज़ भी इसमें चीनी का इस्तेमाल ना करें। इस असाबी कहवा को आप दिन में कम अज़ कम 2 से 3 बार इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह ज़ैल अलामात में फ़ौरी अफाका की सूरत बनेगा। घबराहट, बेचैनी, पेशाब का जर्दी माइल, जल कर आना और कतरा कतरा आना, सुजाक, यरकान, दर्द दिल, भूख ना लगना, पेचस, मरोड़, नींद की कमी, अफारा, खफकाने कलब, हाई ब्लड प्रेशर, चेहरे की ताजगी का ख़त्म हो जाना, चेहरा, हाथ पाँव पर अमसा, वर्म के लिए ये असाबी कहवा इंतहाई मुजरब और आज़मूदा है। जिन दोस्तों को ये मसाइल हैं वो ज़रूर ट्राई करें, इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा मंद साबित होगा। हमारी आज की वीडियो ज़रूर लाइक कीजिएगा और अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। और जाते जाते हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, इससे हमारी हौसला अफजाई होगी। तो दोस्तों अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और दुआओं में याद रखिए। मिलते हैं इंशाल्लाह अपनी अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।